लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा, लल्ला करे तमाशा। लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा, लल्ला करे तमाशा। आछू। ऐचू। ऐचू। अबे साले आछू। सब पागल हैं साले। आछू। नमस्कार आरामी बच्चों। प्रणाम बंगली टीचर। सब पागल हैं साले। आप सभी इंसान रूपी जानवर यहाँ पधारे, इस बात का हमें बहुत कष्ट है। आज सुबह 11:20 पे हमारे श्री श्रीमान टुकटुक जी ने एक छींक ली। हम आशा करते हैं कि उनके आने वाले जीवन में यह छींक समस्या का कारण ना बने। श्री श्रीमान टुकटुक जी की यह छींक कोई आम छींक नहीं थी। इस छींक के लिए उन्होंने कई सालों तक कड़ी मेहनत व तपस्या की है। तो एक बार फिर हम उनके जीवन के सफल यापन के लिए कामना करते हैं और बोलते हैं आमीन। अब हम सभी टुकटुक और उसकी छींक से उभरने की प्रक्रिया के लिए कुछ पलों का मौन धारण करेंगे। हद बेंचो। बेटा तू तो गया।